एक समय की बात है। एक चिड़िया थी जिसका नाम चिरपी था। चिरपी एक अनोखी चिड़िया थी। उसके पास एक खास शक्ति थी। वह दूसरों की भाषा समझ सकती थी। हर सुबह चिरपी चिड़िया के दाने लेकर अपने दोस्तों को मिलने जाती थी। एक दिन चिरपी ने एक अजीब सी चिड़िया को देखा जो हमेशा अकेली रहती थी। उसने उससे पूछा, तुम इतनी अकेली क्यों हो? वह चिड़िया, जिसका नाम अलोन बर्ड था, ने अपनी कहानी बताना शुरू किया। उसका दर्द सुनकर चिरपी ने फैसला किया कि वह उसकी मदद करेगी। चिरपी ने अपने दोस्तों से मिलकर एक योजना बनाई। सभी ने मिलकर अलोन बर्ड को अपने साथ महफिल में शामिल किया। धीरे धीरे अलोन बर्ड भी अपने आप को खुलने लगी। उसने दोस्ती महसूस की और अब वह भी खुश थी। कहानी का सीख: दोस्ती और मदद करने से हम सभी एक दूसरे के साथ खुशियां बांट सकते हैं।